हेलो दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि आज हम फैमिली के साथ चिड़िया टापू घूमने आए हैं और श्रेयान भी आया है और हम जा रहे हैं ट्रैकिंग करके चिड़िया टापू। आगे जाके मुंडा पहाड़ रहेगा, उसमें हम ऊपर जाके दिखाएंगे कितना अच्छा वहाँ का व्यू है। और देखिए रोड भी काफ़ी ख़राब है, पतली रोड है और स्लिपरी भी है। मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा है, हल्की बारिश भी हुई है, उसकी वजह से थोड़ा रास्ते में थोड़ा सा पानी हो गया है और थोड़ा रास्ता कीचड़ जैसा हो गया है, बट हम लोग आज जाएंगे वहाँ, घूम के आएंगे। तो देखिए हम लोग मुंडा पहाड़ पहुँच चुके हैं। यहाँ से सी का व्यू बहुत ही अच्छा दिखता है और यहाँ से समुद्र से बहुत ही अच्छी हवा चलती है और देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। सी यहाँ से काफ़ी नीचे है, लेकिन काफ़ी अच्छा है, यहाँ से देखने में बहुत अच्छा लगता है। अब हम मुंडा पहाड़ से वापस आके यहाँ पर रुके हुए हैं। यहाँ एक रिजॉर्ट है, बहुत ही ब्यूटीफुल रिजॉर्ट है। श्रेयान और उनके दोस्तों ने काफ़ी इन्जॉय किया। अब्यू भी इधर आया। अब्यू को देखो, अंकल ने इनके फ्लावर लगा रखा है कान पे और अब्यू एक अलग ही इसका लुक बना रखा है। यहाँ पर एक छोटा सा पॉन्ड है जिसमें बहुत सा छोटा पानी भी है, पानी साफ है, लेकिन यहाँ का जो बहुत ही अच्छा ग्रीनिश नेचर है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों, होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू।